दोस्तों पोर्टो रिको आए हो हमने, कितने दिन हो गए? हो गए भाई पांच दिन मुझे तो 10 दिन हो गए। जितने घूंट बचे थे जेक पॉल के लिए गुद्दी दाबी थी उसकी, उसने 2 दिन पहले लगा रहा हूँ मैं जी, उन्हें टोंग था तो उस दिन से लेके ईद तक कारा में घूम रहे थे। आज सोचा पैदल घूम मैं क्योंकि उन्हें ना बहुत ट्रैफिक है, देखो तब इस जगह हम रह रहे ना ट्रैफिक बहुत ज्यादा, मतलब कार में जाने में ही हमने 15-20 मिनट दूर थे, मतलब 500 मीटर भी नहीं जा पाता आदमी आधे घंटे में। तो इस करके सोचा कि आज पैदल घूमेंगे और उरे का जो सुनता है सारा कुछ वो देखेंगे। बीच देखो उस साइड एक बारी दिख रहे होगा समुद्र, बिल्कुल लीला पानी दिख रहे होगा उसका, और लोग ना बहुत कूल है। तो ईब तब मैं जो मैं पोर्टो रिको के सैन वुहान में हूँ, मेन स्ट्रीट है, मेन स्ट्रीट पर धक्के खाने गए पैदल क्योंकि कारा में धक्के खाते मजा नहीं आता यार, अपने इंडिया वाले हैं मजा भी तो आना बहुत जरूरी है। और लोग बहुत कूल हो देख, जैसे कि स्केटिंग करने लग रहे हैं, यो अपने में मस्त है, इसकी जिंदगी में कोई टेंशन नहीं है। देख अपना देख मस्त है देखिए, और जो यही काम अपना हो जिन्हें कोई धक्का देना पाऊगा, कोई इसके बारे में कुछ कहना पाऊगा है, कोई नुका हुआ फूक रहा है, कोई कुछ का हुआ तो मतलब इसके उल्टे दिन है रे भाई, के कहोगे तेरे पंजाब में इसके भाई कहने लक्षण माड़े है मरना होना बस पे रहंदा फ्रेंड्स मैन शाउट टू इंडिया, कैन यू से राम राम, यू नीड टू कम टू पुएर्टो रिको ब्रो, देयर्स अ लॉट ऑफ थिंग्स टू डू हियर, यू नीड टू गो टू माय प्लेस इन बेगावाहा, दे गॉट द बेस्ट बीचेस फूड एंड इज वेयर बाबोनी इज बोर्न ब्रो, सो यू नीड टू गो टू पुएर्टो रिको एंड चेक पुएर्टो रिको इज नॉट ओनली सान जुआन, पुएर्टो रिको इज लाइक एवरीथिंग ब्रो, द यूंके बेगावाहा एवरीथिंग ब्रो, Puerto Rico is not for sale. Puerto Rico is from the people from here. So shout out to the Indians and you're welcome to Puerto Rico. Thank you. Tu español? Yeah. Yo español poco. Oh, that's cool, bro. Say something in español. En verdad, siempre vamos a estar agradecidos con ustedes porque son bienvenidos a nuestra isla. Lo único que queremos es que la cuiden. Que no tiren basura y que sepan que Puerto Rico siempre va a tener las manos abiertas y para el gobierno de aquí son unos cabrones. El gobierno de aquí no sirve, la economía está mala y es todo por culpa de los corruptos de este país. So, I translate them. Yo nunca era Puerto Rico khali ek jagah nahi hai, Puerto Rico mein bahut kuch hai, there is many things to see, like yeah. This is what you said, right? Yep. Dekha mana sab kuch samajh mein aaya, nakli na laiyo mana. Okay bro. And can you say Ram Ram like that? Say Ram Ram. It's a greetings. Ram Ram. Yeah. Ram Ram. Ram Ram. Can achieve everything, bro. Like you need to stay focused on your vision, bro. You know, I'm here skating right now. Now I'm on my feelings right now. You like the behind the camera is the singer, bro. Your friends. You can achieve anything you want, bro. Like if this going to Instagram, YouTube, like bro, you just need to focus, lock in. And the most important thing is the discipline. Like, bro, I'm here right now skating. One of my dreams, like right now, I'm a trader. I'm doing forex and everything. Bro, it's been a long way. A lot of friends just go. A lot of fake friends just appear, bro. And you're gonna have everyone on your side. But when you're down, bro, nobody's gonna be there. So you need to lock in. You need to be on discipline. You need to go hard on your dream, bro. Like, one of my dreams is to live right there, bro, in a penthouse. I'm working on that, bro. I wanna get my mom a house. I wanna get my dad a house, bro. I wanna see them, like, happy, bro. So, the most important thing is to help your family, bro, and see your family happy. Like, after that, you can get whatever you want, bro. But stay focused on your dream. Never give up, bro. Never give up. Thank you.
Thank you, bro. Nice day, bro. Amazing, amazing. Never give up, bro. Yeah, yeah. Let's go. Thank you. ये देखो लोग फिटनेस खातर कितने पागल हैं उड़े। मतलब तो हम थोड़े लेट हो रहे हैं, तो शाम के 4 बज रहे हैं। सुबह के टाइम देखेंगे तो अगर बीच पे मैं भी रनिंग कर लूँ उड़ जाया करूँ था। बीच पे हर कोई रनिंग करता पाएगा, ऐसा नहीं है कि दूसरे इसमें सिर्फ ये मस्ती मस्ती करें ना। अपना टाइम टाइम डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है, मतलब इतने बजे हमने यो करना, इतने घंटे यो करना, इतने घंटे यो करना। और अपने इंडिया में कुछ हम करने चल रहे हैं करके, कुछ वो काम बता दें यार। हम सोचे हैं कि प्रैक्टिस करने जाएंगे, उस टाइम कुछ काम बता देंगे। तो यार बड़ी दिक्कत है अपने इंडिया में ना, और घर घर गया तो काम छोड़ और कोई और बता दे जो कर मिलता है। मैं सब ना पता ठाल लियाँगा किसी के बालक ने, कह देंगे स्कूल में ले आइए, पता नहीं किसी के बालक ने स्कूल में लेने चल जाऊँ मैं। तो अपना जो टाइम ना उन्हें डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते अपने ने, मतलब हमने के चीज़ करनी चाहिए डेली, के चीज़ करनी चाहिए। मैं डिस्ट्रीब्यूट करूँगा जाके इंडिया क्या टाइम अपना। मैं बीच पे खड़ा हूँ, बहुत बढ़िया जगह है यार, हवा बहुत बढ़िया चल रही है, बहुत बेहतर रेनबो दिख रहे हैं, ठीक है। लेकिन रेनबो के बाद मैंने एक चीज समझ में आ रही है, यो पानी इस तरह उठ रहा है, नीचे रहा है, किस चीज में खड़ा है कोई बता सका इसके पीछे भाई साइंस कैसी है, जो भी ग्रेविटी सेविटी जो भी सोता हुआ है कोई बता सका कि वो मतलब उसके उस पार गया है। दूर लग रहा, देखियो दूर दिखाइए एक बारी, देखिए समुद्री होगा दूर तक, क्योंकि अमेरिका तो उड़ान में 3-4 घंटे जो लागे फ्लाइट में समुद्र के ऊपर ऊपर ना हो, शायद उस साइड क्यूबा होगा, और कौन सा देश है उस साइड है, जमैका, जमैका होगा, डोमिनिका जमैका नहीं, डोमिनिकन रिपब्लिक, तो वह देश होंगे। लेकिन वो पानी किस तरह कटा, जो भी इसका जवाब देगा भाई उसने मेरी तरफ से गिफ्ट मिलेगा, जो सही कमेंट करेगा मैं भी किसी से पूछूंगा। वैसे तुम बताओ, दिखाइए एक बारी, ध्यान से दिखाइए एक बारी, पहले तो देखो रेनबो थोड़ा सा मिलेगा ज्यादा। तो दोस्तों पोर्टो रिको में बहुत बढ़िया मजे आए, पूरे के लोग बहुत अच्छे थे, पूरा बहुत मजा आया। और उसके बाद जो काम पूरा करना था जयपुर, बढ़िया बढ़िया काम खींच के करा उस पर, और उस पर कुंजड़ दी पाटे मेरा, ठीक है। तो ये जानना ही रे भाई उल्टे, अब वापस जाने का सफर दिखाएंगे, जुड़े रहियो हर चीज पोर्टो रिको अमरीका जगह जगह सारी चीज दिखाएंगे। देखो थैंक यू गाइस, क्या है भाई गाड़ी लेने खातर कृपा। हाँ जी चले हम वापस पोर्टो रिको, ताऊ का थोड़ा सारा तू जाके दे रहा, तू जाके दे रहा, मैं तो डरू था ताऊ ने छोड़ देनी, ताऊ आई विल नो प्रॉब्लम, ओके प्लीज टेक केयर। बुढ़ा आदमी तंग होगा, खाऊं खाई तंग होगा। ओके थैंक यू, टेक केयर राइट देयर, या लो जी चल पड़े हम अपना ऑर्डर में लिखड़ लिए, किप्पा सिंह बिजी है फोन पे। तो भाई अपना ना सारे देशों में अपना बढ़िया रुका चल है, ये छोरा बड़ा तीखा तीखा संग हमारा बड़ा भाई किप्पा, किप्पा किप्पे ने अपना गाड़ी मंगवा ली थी, ये इतना बड़ा सौदा टैक्सी को नहीं है। ये किप्पे ने अपना यूएसए वाले दोस्त जोड़े से उन्होंने फोन कर दिया था, उन्होंने अपना गाड़ी भेज दी। किप्पे जी बताओ थोड़ा सा अपना भाईचारा पूरी दुनिया में उसके बारे में, पूरा सिस्टम वधिया होया। इत्थे जिहड़ियां फैमिलियां रहिंदियां तुहानू पहलां दस्सिया सी, बहुत वधिया फैमिलियां, नाइस परसन ने, बहुत ही घेंट परसन ने ना। ते आपां उन्हां नू माड़ा जिहा कहा, उन्होंने सानू कहा वी सानू दस्सिओ, आपां उन्हां नू कहा वी असीं एयरपोर्ट जाणा, ते उन्होंने नाल दी नाल अपने वास्ते गड्डी अरेंज करती, गड्डी भेजती है, ते हुण आपां जा रहे हां एयरपोर्ट वापसी फ्लाइट। भाई मेरे ख्याल से हम 10-15 मिनट में एयरपोर्ट पहुंच जाएंगे, जगह बहुत बढ़िया है, छोटा सा टापू है, मैंने पहला भी शायद मेरे व्लॉग में बताया इसके बारे में। लेकिन यो अमेरिका तो बहुत दूर है, साउथ अमेरिका में क्यूबा वगैरह के पास है, लेकिन ये जो छोटा टापू है ना उरा सब मतलब ना इंजॉय करने खातर भी लोग आवे, टैक्स बचाने खातर भी लोग आवे, और उरे के लोग ना मतलब अमेरिका वाले भी बहुत अच्छे लोग हैं उरे, जो मतलब किस चीज कैसे बताऊं मैं, किस चीज में बताऊं चलो भाईचारे चलो, भाईचारे में नहीं यार, भाईचारे में तो अच्छे है ही है, मतलब ऐसे भी जो अमेरिकन लोग भी अंग्रेज भी, हाँ, वो भी लाइफ ना इंजॉय कर रहे हैं उस डाल के लोग हैं।
गर्मी बहुत ज्यादा हो लेकिन सर्दी नहीं होंगी क्योंकि टापू है किसी भी टापू पे नहीं होगा अगर ज्यादा गर्मी होगी तो बारिश हो जाएगी दो दिन कल भी बारिश हो रही थी तो ये काम था तो मैं तुमने दिखाऊंगा उरा सैन जुआन का एयरपोर्ट क्योंकि जिस दिन मैं उरा पहुंचा था उस दिन दिखा नहीं पाया बहुत ज्यादा टायर्ड था अरे जो इंडिया आ रहा हूँ और बहुत दूर जाना यार इंडिया की पे 15 घंटे की फ्लाइट है न्यू जर्सी तक हमारी दिल्ली तक की उरे तो 4 घंटे उरे थे न्यू जर्सी की न्यूयॉर्क जो जगह एयरपोर्ट का नाम है उसकी तो मतलब लगभग हम 20-21 घंटे ट्रेवल करेंगे तो बहुत दूर जाना है तो मैंने सोच रहा जितना फ्रेश हूँ इतना तब सब कुछ दिखा दूँ तो थोड़ा सा बाहर का दिखाऊंगे तुमने बाहर तो वैसे ट्रैफिक है कि देखोगे मैंने देख लो कि पे कुछ कहना है तू बाकी जा रहे हैं ते बहुत घंट काम हो यार 3-4 बारी कह दी तने घंट काम भी 3-4 बारी कह दिया तने और फिर बड़ा बढ़िया ना कह बस कहना नमा सा पकड़ा के अगला होना और तो ये अच्छा ये कौन है फिर अगला जो प्रोग्राम होगा अपडेट करेंगे जाके जुड़े रहो नाल बने रहो सारी जानकारी देते रहेंगे भाई सैन जुआन के एयरपोर्ट पे सामान तार ले यार ताऊ फिर तंग होने लगा यार कितने शर्म कर ले यार मैं बहुत भारी भारी सामान ले रहे इस मसला ले आए थे पर क्या देख बोला बांगा का खतरे मेरा बैग पड़े हुआ दूसरा ओके थैंक यू ओके जी धन्यवाद अंकल रेडी रूडी सी ले मैं आदमी से ले जा अपना सारा सामान हम इतने न्यूयॉर्क के एक एयरपोर्ट पर बैठे चमठल वाला हम भाई पोर्टो रिको तो न्यूयॉर्क के एक एयरपोर्ट पर आए थे रामपा जी ने पता लग गया हमारे खाते रोटी लेकर आए उधर 500 मील दूर था 500 मील दूर तो आए हैं रोटी लेकर आए रोटी देख लो इंडिया की रोटियां ना बहुत मिस कर रहे थे पहले 10 दिन आते हैं रामपा जी रोटी लेकर आ गए किप्पा बैठा स्पेशल कितने ले एक बार बता सकते हैं इसमें मैं लगे नीत भाई साहब आए हुए अच्छे भरा सा ਸੋਇਆ ਹੁਣ ਫੇਰ 11 ਘੰਟੇ ਫੇਰ ਚਲਾ ਕੇ ਆਇਆ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਖਾ ਲਾ ਮੈਂ ਭੁੱਖ ਬਹੁਤ ਲੱਗ ਰਹੀ ਮੈਂ ਕੁਝ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਫਟਾਫਟ ਖਾ ਲਿਆ ਸਤਿ ਘੰਟੇ ਹੋ ਗਏ ਲਗਾਤਾਰ ਨੀਚ ਤੇ ਕਿਪੇ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੇ ਚੌਚ ਸੋਏ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੇ ਯਾਰ दोस्तों सैन जुआन न्यूयॉर्क न्यू जर्सी न्यूयॉर्क इस एयरपोर्ट पर आ गए थे और आए पीछे रोटियां की भूख लग रही थी जुकर दिखाया राम सिंह रोटी लेकर आ रहा था और हमारे पास सिर्फ 5 मिनट थी रोटी खाने की और वो बेचारा 700-800 किलोमीटर दूर तक आया होगा रोटी लेके स्पेशल तो रोटी खा के फटाफट फाइनली हम उरा पहुंच गए और उरा पहुंचे हम 128 नंबर पे भीड़ लग रही अपने इंडिया वाले खड़े हैं और गणे
तो भीतर जाके तुमने मैं भीतर भी दिखाऊंगा और फिर भीतर पड़ते ही डेड रोड जाना है क्योंकि 15 घंटे की फ्लाइट है। संगम तो सोच रहे 15 घंटे कुकर कटेंगे लेकिन मैंने सारी उम्र होगी इतनी लंबी लंबी फ्लाइटों में सफ़र कर दे। तो दोस्तों जब आप लोग सफ़र करना शुरू करोगे तुमने भी आदत पड़ जाएगी। जुगर इसका पहला सफ़र है ना इबे तो जुगर अपने नहीं अगर बस हम रोडवेज में एक बार बैठने लग जाए स्कूल में जाने खातर तो वाला काम ही संगम के लिए होगा कि क्योंकि अपना काम बहुत बढ़िया करेगा भगवान बढ़िया चलेगा नहीं बॉक्सिंग वाला तो इन सारे अन सफर करवाते रहेंगे। बैठ के 15 घंटे का सफर है 15 घंटे पूरा इस अपनी स्कूटियां में काटने पड़ेंगे 15 घंटे और 15 घंटे काटेंगे दोस्तों। फिर मिलते हैं इंडिया उधर का नई दिल्ली उधर का दोस्तों सीधा इस सीट पर 15 घंटे बाद उठना है पूरा जुड़ के बिठा देंगे बेल्ट बुल्ट लोहा के उसके बाद सीधा 15 घंटे बाद उठना है और 15 घंटे के बाद मिलते हैं फिर। कुछ दूर तक सुन नहीं रहा होगा तो मैंने सोचा कि ब्लॉग बनाने लग गया हूँ तो कुछ जहाज मैं उड़ते उड़ते भी कुछ दिखा सकूँ पर मेरी आवाज़ नहीं आनेगी क्योंकि मेरे से ज़्यादा आवाज़ जहाज की हो रही इस टाइम तो फिर भी कुछ थोड़ा बहुत अंदर का जितना दिखा सकूँ। तो भाई ये मैं हूँ ये अपनी सीट है ये अपना पानी है बदामा गिरना ये अपनी बादाम है तो भाई शायद कुछ दिखाना पाऊँ तो मैंने भी जहाज मैंने ना फोन नो उल्टा सीधा घुमाना सीखा है आज ही तो कुछ बनाने की कोशिश करे दोस्तों पता नहीं पसंद आओगे कि नहीं आओगे तुमने पर कुछ बनाए थैंक यू सर तो दोस्तों अपने वतन वापसी होगी और भाई जेक पॉल के जो अपना रड़ा होया था वो सब ने देखा होगा ये उल्टे पहुंच गए अपनी फाइट की तैयारी करेंगे और उल्टा आ गया बहुत अच्छा लगा यहाँ पे बहुत सारे लोग मिले और सारे बहुत खुश थे बोले भाई फाइट हो चाहे ना हो लेकिन उसका बढ़िया काम करके आ गया। तो अपने हरियाणा के लड़के मिले थे काफ़ी कई मिले हरियाणा पंजाब दिल्ली के भी काफ़ी लोग मिले बट सब के सब बहुत खुश थे धन्यवाद।